देखिए, एक शब्द है खांसी। क्या अर्थ होता है, क्या मतलब होता है? इस वीडियो में हिंदी इंग्लिश दोनों में एग्जांपल से समझ लेते हैं। देखिए, खांसी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, पहले हिंदी में समझिए। खांसी का मतलब होता है जुकाम की वजह से गले में खराश। खोखी मतलब खांसी। गले में खराश गले और श्वास की नलियों में फंसे या जमे हुए कफ को निकालने का अर्थ और मतलब है खांसी। जो खो खो करके निकालते हैं वो है खांसी। इंग्लिश में समझते हैं। इंग्लिश में खांसी को बोलते हैं कोल्ड एंड कफ, मतलब कफ। Cold, cough, and flu. Tusis, a stuffy nose with coughing throat is called खांसी. And simply खांसी को हम इंग्लिश में कफ बोलते हैं, COUGH, कफ। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जनरली बोलेंगे तो प्रयोग करेंगे सेंटेंसेस में। वो आजकल खांसी से परेशान है। ही इज सफरिंग फ्रॉम कफ दीज डेज। एक और एग्जाम्पल से समझते हैं कि खांसी फ्रिज के पानी पीने से हुआ है। द कफ इज ड्यू टू ड्रिंकिंग रेफ्रिजरेटेड वाटर। तो कफ मतलब खांसी। ठीक है, तो मसाज के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग एजुकेयर डेस्क।